প্রথম দিল্লির মসনদে চমক মুখ্যমন্ত্রী হিসেবে বিজেপি বেছে নিল রেখা গুপ্তকে বুধবার সন্ধ্যায় নবনির্বাচিত সামনে দলের প্রধান তার নাম ঘোষণা করা হয় বৃহস্পতিবার দুপুর বারোটায় রামলীলা ময়দানে শপথ নেবেন রেখা গুপ্ত শুনে নেব একবার কি বলছেন রেখা গুপ্ত সময় আজকে ব্যাটক রয়ে গর কালকা ভাবে शपथ ग्रहण जो दिल्ली देखेगी दिल्ली के मन की मुराद पूरी हुई है और दिल्ली ने 27 साल बाद एक राम राज्य की परिकल्पना जिसके साथ की है उसका शपथ ग्रहण होगा मुझे लगता है कि हर दिल्ली वासी उसको मन से आनंदित होकर देखने वाला है कम्युनिकेशन हो पाया हमें सूचनाएं मिल रही है लगातार हम संपर्क में हैं और सब कार्यकर्ता शपथ ग्रहण में पहुंचने की तैयारी कर रहे हैं देखिए वो अपना घर देखें और अपने घर को संभाले बेचारे बड़े बड़े नेता उनके लुढ़क गए हैं हमारे परिवार में क्या तैयारी हो रही है इसकी सूचनाएं हम सारे उनको दें ऐसा जरूरी नहीं है एक बहुत बड़ा संगठन भारतीय जनता पार्टी है और उसमें जितने भी निर्णय होते हैं वो सामूहिक निर्णय होते हैं बहुत तरीके से और स्टेबल तरीके से चीजों को किया जाता है हम ऐसा नहीं कि आज कुछ और वो कल कुछ या एक व्यक्ति जो भी डिक्टेटरशिप करके चीजों को कर ले हमारे यहाँ संगठन की परंपराएं हैं जिसको हम फॉलो करते हैं और बड़े अच्छे तरीके से सारे काम करते हुए